So we're talking about Death of a Salesman. So this is a play by Arthur Miller. The Death of a Salesman is about a salesman who suffers his own misconception. And after American Dream, he's nostalgic in his past life, and he believes everything to go as it was going in the past. So let's start with Arthur Miller. So Miller was born in 1915. He attended the school in 1920. He first saw a theater himself in 1923. His father's business, it suffered a crisis in 1928. He was graduated in 1932, and then he was a cleric in some place where he was working, and it was a surviving condition. And then he entered university in 1934. No Villain was written by him in 1936. In 1937, he wrote a play, and for that he was given an award. He married his college sweetheart in 1940, and then a screenwriter for a war film in Hollywood, The Story of G.I. Joe. So he was into that as well. So he was much connected with the industry. Then All My Sons, a play by Arthur Miller, that was in 1947. In 1949, Death of a Salesman. Now, it was a huge success, and it won him Pulitzer Prize. So this is important about him, that this was a Pulitzer Prize winner drama in 1949. In 1951, he meets Marilyn Monroe, the lady in the picture. She was very famous for her beauty and her fashion. So he was inspired, and they were in love with each other. The Crucible was public as a play in 1953. 1956, Miller divorces his first wife and marries Marilyn Monroe. In 1957, he is considered doing contempt of the court. After divorce with Marilyn Monroe in 1962, he marries again with a photographer, Morworth, and then The Prize, a play, was written by him. Also, at this time, his father was dead, and the story reflected that. And in 2005, Miller himself died at the age of 89 in his place, Connecticut. So today we are talking about Death of a Salesman. Now, before going to the story, we will be discussing the characters of the play. So Death of a Salesman is a tragedy. So this is a modern tragedy. I kept saying while discussing tragedy that the concepts of tragedy, they change with the passage of time. Purane zamane mein, Greeks ke time se jab se tragedy start hui hai, tab se leke, if we look at Shakespearean time and then the present time, the tragedy ne bahut zyada change dekha. Ab tragedy ek like this is also called a domestic tragedy. Ke ab tragedy sirf ek known person ki ya ek aise bande ki jo ke bada ek bahut bada ruler hai, king hai, uski tragedy nahi. बल्कि एक आम इंसान को भी इंडिविजुअलिज्म को देखते हुए, ह्यूमनिज्म को देखते हुए इतनी एक इज्जत दी गई कि एक आम इंसान की ट्रेजेडी भी उतनी ही ट्रेजिक है. सो डेथ ऑफ अ सेल्समैन इज अ ट्रेजेडी ऑफ अ पर्सन हु वाज अ सेल्समैन, वेरी सक्सेसफुल इन हिज पास्ट, बट ही वाज अ कंप्लीट फेलियर इन द प्रेजेंट. और उसकी रीजन क्या है कि ही डिड नॉट चेंज हिमसेल्फ and the philosophy that he implanted in the minds of his sons. To usne philosophy ko bhi change nahi kiya, khud ko bhi change nahi kiya, jabki duniya
चेंज हो रही थी। सो डेथ ऑफ अ सेल्समैन उस सेल्समैन के बारे में है, जब वो एक सक्सेसफुल सेल्समैन था तो तब जो चीज फेमस थी वो ये था कि आपकी पर्सनालिटी, आपकी गुफ्तगू, ये आपको सक्सेस दिलाती है, क्योंकि मार्केट का काम था और ये इनकी सबसे बड़ी खूबी थी, जुबान का इस्तेमाल। अब लेटर ऑन अमेरिकन ड्रीम, उसके बाद चीजें चेंज हुई और सब कुछ डिफरेंट हो गया, सक्सेस के लिए मेहनत जरूरी हो गई। तो इसने उन्हीं बातों पे बिलीव किया, पुरानी बातों पे, अपने पुराने रूल्स पे चला, तो रिजल्ट ये निकला कि ही बिकेम अ फेलियर एंड सो वर हिज सन्स। तो वो भी कोई खास ना बन सके, क्योंकि उनके जहन में वही थेरीज थी जो कि बाप ने इम्प्लांट की। तो उसके मुकाबले में तब जो गरीब लोग थे वो अमीर हो चुके थे, और ये अमीर जो थे ये गरीब हो चुके थे। सो कमिंग टू द कैरेक्टर्स, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव विली लोमैन। हिज नेम इज LOMAN, बट सिंस नाउ ही इज अ लो मैन, सो दैट्स व्हाई दिस इज रिटन इन इनवर्टेड कॉमास। विली लोमैन जो है वो एक इनसिक्योर, सेल्फ डिल्यूडेड, एक ट्रेवलिंग सेल्समैन। विली इस चीज पे बिलीव करता है कि लाइक अमेरिकन ड्रीम के थ्रू जो एक ख्याल था लोगों का, ईजी सक्सेस, ईजी वेल्थ, और ये जो किसी जमाने में उसने अचीव की, लेकिन अब वो उसे अचीव नहीं कर पा रहा। उसके बेटे भी उसकी तरह जो कि कंप्लीट फेलियर साबित हुए। विली की जो इल्यूजन्स थे वो अब फेल होना शुरू हो गए रियलिटीज के अंदर, जिनका मैंने अभी जिक्र किया, और जो टेंशन्स थी उसकी लाइफ में कि उसने बहुत सारी चीजें किस्तों पे ली थी, स्पेशली घर जिसकी वो पेमेंट दे रहा था, तो इन चीजों ने विली को मेंटली बहुत ज्यादा डिस्टर्ब किया था। अब विली इतना डिस्टर्ब है मेंटली, जब प्ले ओपन होता है तो ये कई दफा गाड़ी चलाते चलाते भूल जाता कि मैं गाड़ी चला रहा हूं, और कई दफा ये बैठा हुआ है तो ये पास्ट में चला जाता है, इसे आसपास प्रेजेंट लोगों की उनका ख्याल नहीं होता, ये बिल्कुल अपने पास्ट में खो जाता है, जो कि इसके लिए बड़ा नॉस्टैल्जिक है, बड़ी एक सक्सेसफुल लाइफ का एक एग्जांपल जिसको ये सोचता है। दिस वाज अबाउट विली हु इज द प्रोटैगनिस्ट ऑफ द प्ले, आवर ट्रेजिक हीरो इन प्रेजेंट टाइम। लिंडा उसकी वाइफ है, लिंडा लोमैन, जो कि बड़ी लॉयल है, वो भी सफर कर रही है उस गुर्बत को, उन टेंशंस को विली के साथ, लेकिन वो विली के साथ खड़ी है, इवन दो विली ने उसके साथ थोड़ा सा एक डिसलॉयल्टी की पास्ट में, लेकिन स्टिल शी इज विद हिम, और वो पूरी फैमिली को जोड़ के रख रही है, शी इज द बॉन्ड जो कि फैमिली को क्लैश होने से बचाती है और उनको सर्व करती है होल हार्टेडली एंड लॉयली। बिफ लोमैन इस विली का बड़ा बेटा है, 34 years old, उसने स्कूल में बड़ी चार्मिंग लाइफ गुजारी, ही वाज वेल नोन एंड वेल रिकॉग्नाइज्ड, एक फुटबॉल प्लेयर था और इसके पास स्कॉलरशिप्स थे, और ये सारा कुछ बहुत अच्छा जा रहा था कि एक दिन विली को उसने एक विली का एक ट्रेजिक रूप देखा, एक दूसरा एक डिसलॉयल रूप देखा बेफ ने, और उसके बाद बेफ ने पढ़ाई छोड़ दी, और उसके बाद से आज तक वो एक फेलियर था। हैप्पी लोमैन एक 32 years old यंगर सन, ये जो है ये बिफ के तरह उसके रास्ते पे चलता रहा, इनके लिए एक फिजिकल रिलेशंस, ड्रिंकिंग, यही सब कुछ है, इनके अंदर कोई सेल्फ इम्पोर्टेंस, एम्बिशन कुछ भी नहीं है, इनके पास कोई ऐसी जॉब नहीं है। उसने थोड़ा बहुत काम किया लेकिन उसके नतीजे में वो अपनी फैमिली को सपोर्ट नहीं कर पा रहा। चार्ली इज विलीज नेक्स्ट डोर नेबर। सो चार्ली का एक बड़ा सक्सेसफुल बिजनेस है और उसका बेटा बर्नर्ड जो कि एक वेल्दी लॉयर बन चुका है। सो विली अक्सर अब चार्ली से जेलस होता है, और चार्ली अक्सर विली को मंथली कुछ पैसे भी देता है ताकि विली उसका दोस्त है तो चलो इसकी फैमिली का गुजारा चलता रहे। बर्नर्ड द सन ऑफ चार्ली, ये एक लॉयर है जो कि विली किसी जमाने में इसका मजाक उड़ाता था कि तुम्हें कोई नहीं पूछता लेकिन मेरे बेटे बहुत सक्सेसफुल हैं, कॉलेज में इनका नाम है, लेकिन अब बर्नर्ड अपनी मेहनत की वजह से बहुत बड़ा लॉयर बन चुका है, और विली के जो बेटे हैं उसके मुकाबले में इंतहाई
फेल और फेलियर साबित हुए, यानी मिसफिट हो गए एक तरह से सोसाइटी में। बेन विली का एक भाई है बड़ा, जो कि प्ले में नहीं आता, लेकिन उसकी बातें हम सुनते हैं कि उसने बाप के मरने के बाद ये जंगल में चला गया, यानी जंगल इज फॉर अफ्रीका और फॉरेन कंट्रीज, जहां पे वो गया और उसके बाद सक्सेसफुल होकर वापस आया, इसने वहां से डायमंड्स कमाए। वुमेन एक आएगी इसमें जिसका मेंशन किया जाता है, शी वॉज विलीज मिस्ट्रेस, और ये वो वाकया है जिसकी वजह से बिफ चेंज हो गया, अपने बाप से दूर हो गया। हॉवर्ड वैगनर ये विली का बॉस था, और उसने तब पुराने जमाने में उस विली की बड़ी वैल्यू थी हॉवर्ड वैगनर के सामने, और उसको बड़ा अच्छा ट्रीटमेंट था। तो हॉवर्ड जो है उसमें उसका विली का यही ख्याल है कि इसका बेटा भी इसकी तरह का होगा और इसकी फैमिली को सपोर्ट करेगा इनकी सर्विसेज के हवाले से। विल कम टू सिंबोलिज्म लेटर ऑन। नाउ कमिंग टू स्टोरी, एक फ्लूट बजती है विच इज सिंबॉलिक। सो फ्लूट इज बेसिकली समथिंग रिलेटेड टू द पास्ट। ये जब भी बजती है तो कुछ पास्ट के इंसिडेंट्स विली याद कर रहा होता है। ही इज इन हिज रेमिनिसेंट एंड रिमेम्बरिंग हिज पास्ट, ही इज बीइंग नॉस्टैल्जिक। तो विली अपने घर यानी ब्रुकलिन में वापस आता है, और उसका एक सेल्स ट्रिप फेल हुआ होता है, यानी ही इज अनएबल टू सेल एनीथिंग। उसकी वाइफ लिंडा उसे परसुएट करने की कोशिश करती है कि तुम अपने बॉस हॉवर्ड वैगनर के पास जाओ और उसे कहो कि तुम्हें न्यूयॉर्क में कोई काम दे, ताकि तुम्हें ट्रैवल ना करना पड़े, यानी तुम जो दूर दूर के इलाकों में सैलम मैसाचुसेट्स इन इलाकों में बोस्टन वगैरह जाते हो, तुम उसे कहो कि तुम्हें मेन सिटी में काम दे दे, क्योंकि अब तुम्हारी ट्रैवलिंग की एज नहीं है। विली कहता है कि मैं डेफिनेटली हॉवर्ड से बात करूंगा। विली बिफ से कंप्लेन करते अपने बड़े बेटे से कि वो इसके पास आया हुआ है, दिस इज अ काइंड ऑफ ऑफ डेज। वो कहता है कि तुम अपने लिए कुछ करो, कुछ अपने पाँव पे खड़े हो। सो लिंडा कॉल्स विली कि तुम इतने क्रिटिकल ना हो और इसके साथ प्यार से पेश आओ। सो विली स्टार्ट्स टॉकिंग टू हिमसेल्फ इन द किचन। सो दिस इज हिज हैबिट कि वो अपने आप से भी बातें करता है, ख्यालों में भी खो जाता है। बिफ और उसका भाई हैप्पी वो भी आया हुआ है घर में। सो दे रेमिनिसेंस अबाउट देयर एडोलेसेंस एंड डिस्कस देयर फादर्स बैबलिंग, कि बाप अब बुड़बुड़ाने की आदत है, वो कभी भी कुछ भी बोलता रहता है। और बिफ जो है उस पर क्रिटिसिज्म करता है, और बिफ जो है बेसिकली विली की उम्मीदों पे पूरा नहीं उतरा, इसीलिए बाप अक्सर अपने ख्यालों में विली को डांटता रहता। So Biff और हैप्पी अपनी लाइफ से डिससेटिस्फाइड है, और वो चाहते हैं कि कहीं पे हम कुछ काम करें वेस्ट में जाके। विली जो है अपने डे ड्रीम में जाता है, वो अपने बेटों को प्रेज करता है। अब इसमें ये एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जब विली पास्ट के बारे में खोएगा, जिस तरह वो अपने बेटों को प्रेज कर रहा है, और यंगर जो उसके बच्चे हैं उसके सामने आ गए और उसकी गाड़ी धो रहे हैं, तो ये बेसिकली विली अपने पास्ट को याद कर रहा है। यहाँ पे फ्लैशबैक टेक्निक हमने पढ़ी थी, तो ये फ्लैशबैक्स इसके अंदर हैं। तो जो बिफ जो है और हैप्पी, ये अब छोटे छोटे स्टेज पे आ गए हमारे सामने, और विली दिखाया गया बड़ा हैप्पी है, खुश है। तो ये बेसिकली जब स्टेज की ये आर्ट इसमें दिखाई गई कि स्टेज पे नॉर्मली वैसे तो दीवारें नहीं है रूम्स के दरमियान, लेकिन जब प्रेजेंट चल रहा है तो शो ऐसे कराया जा रहा है कि यहाँ पे वॉल्स हैं और वो लोग उन वॉल्स का ख्याल रखते हैं, लेकिन जब पास्ट में सीन जाता है तो वो फिर एक कमरे से दूसरे कमरे में बिला झिझक एंटर होते हैं, ये तासुर देते हुए कि ये ख्याल का सीन है और दीवारें इसमें उनको रोक नहीं रही। तो अब ये पुराना सीन है जिसमें विली अपने बेटों को प्रेस कर रहा है। बिफ जो बच्चा है अभी, वो एक हाई स्कूल का फुटबॉल स्टार है, और यंग बिफ भी वहां पे अपेयर होता है, और वो अपने बाप से बड़ा प्यार से मुखातिब होते हैं, इस तरह नहीं होते जिस तरह अब वो प्रेजेंट में हो रहे। बाप अभी अभी एक सक्सेसफुल ट्रिप करके वापस आया, और बेटे उसको बड़ा एडोर करते हैं, स्पेशली बिफ, उसके लिए बाप जो है आइडियल है उसका। तो विली जो है वो उसको बिफ के ऊपर कॉन्फिडेंस है और हैप्पी पे कि ये एक दिन इनका अपना बिजनेस होगा, और जो नेबर
पर है इनका चार्ले, इससे बहुत बड़ा बिजनेस ये बनाएंगे। तो वो कहता है चार्ली इज लाइक बट नॉट वेल लाइक, मुझे लोग पसंद करते हैं, चार्ली को बस ठीक ही समझते हैं, मैं ज्यादा पॉपुलर हूं। सो वो इसी चीज पे अपने बुढ़ापे तक सोचता रहता है। मीनवाइल चार्ली का बेटा बर्नर्ड एंटर होता है, वो बिफ को ढूंढने आया है ताकि मैथ्स वगैरह पढ़ लें ताकि फेल ना हो। सो विली अपने बेटों की तरफ इशारा करके कहता है कि बर्नर्ड जो है स्मार्ट जरूर है लेकिन ही इज नॉट वेल लाइक्ड विच विल हर्ट हिम इन द लॉन्ग रन। तो ये इसकी भी यही तरबियत है कि चार्ली एंड बर्नर्ड दे आर स्मार्ट बट दे आर नॉट वेल लाइक्ड। तो पुराने जमाने में लाइकनेस पर्सनैलिटी मैटर करती थी, अब नए जमाने में वो मैटर नहीं कर रही, नए जमाने में सक्सेस मैटर कर रही है। एक यंगर लिंडा एंटर होती है और बच्चे जो है वो उसकी हेल्प करते हैं। विली जो है वो सेल्स ट्रिप की बात बताता है कि मैंने अच्छी सेल्स की, और लिंडा जो है वो उससे कहती है कि ट्रिप डेफिनेटली तुम्हारा अच्छा रहा होगा। सो विली इज देयर टू कंप्लेन दैट उन्होंने बहुत सारी चीजें इंस्टॉलमेंट्स पे ली। तो वो जो जो अप्लायंसेस हैं, वो जो कार जो कि अब बड़ी नई कार पुराने जमाने में दिखाई जा रही है जिसको बच्चे धो रहे थे, वो कह रहे कि इनकी पेमेंट्स हैं ये भी हमने करनी होती हैं, तो ये इस जॉब से अच्छी तरह पूरी हो जाती हैं। कहते कि देन ही कंप्लेंस कि जो लोग हैं वो उसे पसंद नहीं करते, वो कहते हैं कि वो शायद अपनी जॉब पे अच्छा नहीं है। तो लिंडा जो है कंसोल करती है, और अचानक विली को अपनी मिस्ट्रेस का एक उसकी आवाज सुनने को मिलती है, यानी आवाज कहीं पे स्टेज बैक स्टेज पे आई और ये चीज उसे पास्ट में ले जाती है। अगेन ही अप्रोचेस द वुमन हु इज स्टिल लाफिंग एंड एंगेजेस इन अनदर रेमिनिसेंट डे ड्रीम। सो दिस इज अनदर ड्रीम व्हिच स्टार्ट्स विली एंड द वुमन फ्लर्ट एंड शी थैंक्स हिम फॉर गिविंग हर स्टॉकिंग्स। तो स्टॉकिंग्स का बड़ा रोल है, ये स्टॉकिंग्स फाइडेलिटी की भी सिंबल है, और ये बेसिकली लिंडा की स्टॉकिंग्स थी जो विली ने अपनी उस मिस्ट्रेस को उस वुमेन को दे दी। सो बेसिकली विली डिसलॉयल हो रहा था अपनी वाइफ से। वुमेन मीनवाइल डिसअपीयर्स और विली जो है ही फेड्स बैक इनटू हिज प्रायर डे ड्रीम इन किचन। तो विली अपने पुराने डे ड्रीम में वापस आ जाता है, लिंडा किचन में है और वो स्टॉकिंग्स को मेंड कर रही है। He scolds the mending and orders her to throw the stockings out. So, वो उसे डांटता है। Bernard, meanwhile, bursts in again looking for Biff. क्योंकि ये past का scene चल रहा है। Bernard दोबारा आता है और कहता है, Biff कहाँ पे हमने पढ़ना है? ये fail हो जाएगा नहीं तो. So, Linda reminds कराती है Willie को कि Biff का तो यानी he has to return a football that he stole. And she also adds that Biff is too rough with the neighborhood girls. अब ये वो चीजें जिसपे तरबियत ऐसी होनी चाहिए कि जो बाप है वो बेटों को डांटे। लिंडा ने शिकायत लगाई कि बिफ ने एक फुटबॉल भी चोरी किया और आसपास की जो गर्ल्स हैं उनके साथ इसका एटीट्यूड अच्छा नहीं है। विली को अचानक वुमेन का लॉफ्ट दोबारा सुनाई देता है और वो फिर बर्नर्ड और लिंडा पे बर्स पड़ता है, दोनों चले जाते हैं। एंड डे ड्रीम एंड्स देयर एंड विली कंटिन्यूज टू मटर टू हिमसेल्फ। और विली जब भी प्रेजेंट में आता है तो वो मटर कर रहा होता है, बोल रहा होता है। सो अब ओल्डर, अब चूंकि वो प्रेजेंट में आ गया तो जो बड़ा हैप्पी अब जो के प्रेजेंट टाइम में वो सामने आता है, नीचे आता है और विली को चुप कराने की कोशिश करता है। विली शाउट करता है और उससे वो जो रिग्रेट है कि मैं अलास्का ना जा सका अपने भाई बेन के साथ जो गया ब्लाइंडली, और जब वापस आया तो इसके पास डायमंड था और वो बहुत ज्यादा रिच हो चुका था, तो इसे दुख होता है कि मैं उसके साथ क्यों नहीं गया। Meanwhile, Charlie, having heard the commotion, enters. Charlie भी शोर सुन के इनके पास आता है। Happy goes off to bed and Willie and Charlie begin to play cards. अब Charlie offer करता है Willie को एक job की। तो ये वो उसका एक friend है, समझता है उसको उसके दुखों को, तो वो उसे job offer करता है। Willie insult feel करता है और refuse कर देता है, हालांकि उसे job की जरूरत है। अब वो इतना ज्यादा सेहतमंद नहीं रहा कि वो बोस्टन मैसाच्यूसेट्स सैलम यहाँ वहाँ जाके ड्राइव करे, उसे तो ड्राइव करते हुए वो डे ड्रीम्स आते हैं और वो भूल जाता है कि मैं क्या कर रहा था। तो अब वो इससे हेल्प क्यों नहीं ले रहा? रीजन इज वेरी सिंपल कि किसी जमाने में चार्ली सक्सेसफुल नहीं था और विली सक्सेसफुल था, तो अब उसकी हतक होती है कि
वो उसे जॉब ऑफर करे। तो वो आर्ग्यू करते हैं, तो विली को अचानक दोबारा इमेजिन करता है कि जैसे बेन आया, तो विली चार्ली को भी बेन कह देता है। सो इसमें कोई इसको हम रिलेट कर सकते हैं कि चार्ली अब बेन की तरह रिच हो चुका है। बेन भी गरीब था, चार्ली भी गरीब था। बेन जब रिटर्न हुआ तो वो अमीर था, चार्ली भी जब सक्सेसफुल हुआ तो वो अमीर है। बेन विली के घर को देखता है और उसे बताता है कि उसने एक ट्रेन पकड़नी है। ही कीप्स टॉकिंग अबाउट द ट्रेन। तो ये असल में, यानी ये उसके बेसिकली ख्याल में ही आ रहा है, रियलिटी में बेन मर चुका है कुछ अर्सा पहले। So as Willie talks to Ben about the prospect of going to Alaska, Charlie, seeing no one there, gets confused. So Charlie ko to pata hai ki idhar koi bhi nahi hai. Willie is talking to himself, so he is confused. Willie then yells at Charlie, jo se poochta hai, bhai kya kar rahe ho, kisse baat kar rahe ho, to us pe chikhta aur wo chala jata hai. Meanwhile, younger Linda again enters, aur Ben jo uske khayal mein abhi aaya hua hai, Ben अपनी भाभी यानी लिंडा से मिलता है। बेन आस्क्स विली आस्क्स बेन इंपेशिएंटली अबाउट हिज लाइफ। बेन अपने ट्रेवल्स की दास्तान सुनाता है, अपने बाप के बारे में बताता है। तो जब वो जाने लगता है तो विली जो है अचानक दोबारा डे ड्रीम देखता है और चार्ली और बर्नर्ड जो है वो अचानक एंटर होते हैं और वो कहते हैं कि हैप्पी एंड बिफ आर स्टीलिंग लंबर, कि वो लकड़ियां चोरी कर रहे हैं किसी की, तो उनको रोको आके। So, ये उनकी गलत परवरिश है। सो ऑल द बेन इवेंचुअली लीव्स, विली कंटिन्यूज टू टॉक टू हिम। वो चला भी जाता है लेकिन विली इज सो लॉस्ट कि वो अपने ख्यालों में खोया हुआ है। बैक इन प्रेजेंट द ओल्डर लिंडा एंटर्स टू फाइंड विली आउटसाइड। मीनवाइल बिफ एंड हैप्पी दे कम डाउनस्टेयर एंड डिस्कस विलीज कंडीशन विद देयर मदर। लिंडा स्कॉल्ड्स बिफ फॉर जजिंग विली हार्शली। लिंडा इज सो cute and so sweet a wife ke wo itne hone ke bawajood, itni daant dapat ke bawajood, husband ki is condition ke bawajood, apni poverty ke bawajood, apne husband ke saath khadi hoti hai. So Biff tells that he knows Billy is a fake but he refuses to elaborate. To uske samne elaborate nahi kar raha, keh raha mera baap koi genuine nahi hai, main janta hu jitne pani mein. So Linda mentions that Billy has tried to commit suicide. किसने एक दफा अपने आप को मारने की ऑलरेडी ये कोशिश कर चुका है। यू शुड बी नाइस टू हिम। हैप्पी को गुस्सा आता है और वो बिफ को रोकता है कि तुमने भी कुछ नहीं किया। विली मीनवाइल एंटर होता है, बिफ पे हमेशा की तरह गुस्सा करता है क्योंकि बिफ फेलियर रहा। हैप्पी उसे रोकने की कोशिश करता है और फिर ये कहता है कि उसे और बिफ को यानी स्पोर्टिंग गुड बिजनेस में इकट्ठा काम करना चाहिए ताकि वो कोई नया काम शुरू करें, उस पर शायद ये सक्सेस हासिल कर सकें। विली अचानक जो है खुश होता है इस बात पे और उसे टिप्स देता है, कहता है कि तुम ऐसे करो कि जाओ और तुम्हें तुम्हारा जो पहला एक जिस पर्सन के पास तुम काम करते थे बिल ओलिवर, सो बिल ओलिवर से मिलो जाके। हालांकि तुमने उसके पास काम छोड़ दिया लेकिन उसके उससे जाके मिलो और उसके पास जाके लोन लो ताकि तुम लोग कोई बिजनेस शुरू कर सको। सो आफ्टर आर्ग्यूइंग एंड रिकंसिलिएशन एवरीवन फाइनली गोज टू बेड। तो सेटल हो जाता है कि कल अब विली जो है वो जाएगा जाके हॉवर्ड से मिलेगा और मीनवाइल जो बिफ है वो जाके बिल ओलिवर से मिलेगा ताकि इनकी फाइनेंशियल कंडीशंस ठीक हो जाए। अब इसमें ये हमने याद रखना है कि इनको हमेशा से ये टेंशन रहती है कि कमाई कोई खास नहीं हो रही लेकिन जो घर है दैट इज ऑन मॉर्गेज, तो उसका जो मॉर्गेज है वो इन्होंने हर साल पे करना है जो कि अब तकरीबन खत्म होने के करीब आ चुका है। तो लेकिन अभी भी काफी पैसा चाहिए। सो उसमें क्या होता है बेसिकली, एक्ट टू ओपन्स विद विली एंजॉयिंग द ब्रेकफास्ट दैट लिंडा हैज मेड फॉर हिम। विली जो है वो डे ड्रीमिंग यानी ख्याली पुलाव पकाना शुरू कर देता है कि जो बिजनेस हम स्टार्ट करेंगे कैसा होगा। देन ही टॉक्स अबाउट एक्सपेंसिव अप्लायंसेस। वो ये कहता है कि ये लोगों से जो हम लेते हैं, और उसकी बात किसी हद तक ठीक भी है, कि जो हम किस्तों पर चीज लेते हैं वो टाइम्ड होती है कि जब तक हम उसकी किस्त पे करते हैं वो पुरानी हो गई होती है या वो खटारा हो जाती है। सो लिंडा बताती है उसे कि बिफ और हैप्पी जो है वो उसे आज डिनर पे लेके जाएंगे, तो किसी एक जगह पे वो तुम्हें मिलेंगे। विली बड़ा एक्साइटेड होता है और वो कहता है कि मैं भी हॉवर्ड वैगनर के पास जा रहा हूं ताकि मुझे न्यूयॉर्क में जॉब मिले।
अचानक फोन आता है और लिंडा बिफ से बात करती है और उसे बताती है कि अपने बाप से रेस्टोरेंट पे बड़ी अच्छी तरह पेश आना, ही इज काउंटिंग ऑन यू। सो अब तक सारा कुछ बिल्कुल सेटल है, बेटे जो है वो बेटा लोन लेने जा रहा है, बाप न्यूयॉर्क में जॉब लेने जा रहा है, कुछ हद तक इनके फाइनेंसेस कंपनसेट हो जाएंगे। सो लाइट लिंडा पे फेड होती है एंड दे कम अप हॉवर्ड प्लेइंग विद अ वायर रेकॉर्ड इन हिज ऑफिस, एक रेकॉर्ड जो कि अब हम MP3 सुनते हैं, उस जमाने वो रेकॉर्ड था जो कि नई नई चीज थी। विली उस पे काम कर रहा है और लाइक वो उसमें न्यूयॉर्क में रहने की बात करता है। हावर्ड उसे बार बार रोक के उसे कहता है कि ये देखो मैंने अपनी वाइफ और बच्चों की आवाज रिकॉर्ड की। तो विली जो है उसे जब मौका मिलता है तो हावर्ड उसकी बात को रिजेक्ट कर देता है, यानी उसकी न्यूयॉर्क में काम करने की। और उसके बाद वो फिर विली एक लेंथी डिस्कशन करता है कि एक डेव अ सिंगल मैन, एक बड़ा जबरदस्त सेल्समैन था एंड ही इंस्पायर्ड हिम टू गो इनटू सेल्स। यस विल हैव अ ब्रेक सून, बस लेट मी फिनिश दिस, वी हैव 15 मिनट्स फॉर द प्रेयर। सो हॉवर्ड जो है इतनी देर में वापस आता है, वो उसकी बात को नहीं सुनता और उसे कहता है कि तुम कुछ दिन ऑफ ले लो और वो उसे छोड़ जाता है। मीन वाइल बेन आता है उसके ख्वाब में, ख्याल में जीता हुआ यानी उसके इमेजिनेशन में, ही टेक्स हिम टू अलास्का और उधर ही उसे यंगर लिंडा नजर आती है और वो विली को याद कराती है अपने बच्चों का, उनकी जॉब्स का। तो यंग बिफ भी वहां पे एंटर होता है, विली जो है प्रेज करता है बिफ के प्रोस्पेक्ट को कि वो बड़ा वेल लाइक्ड है चार्ली और उसके बेटे की तरह नहीं है। बेन जो है इतनी देर में चला जाता है, बर्नर्ड आता है और वो बिफ के बड़े फुटबॉल कंपटीशन का ये टाइम है। विली बड़ा ऑप्टिमिस्टिक होता है कि बिफ गेम जीतेगा। मीनवाइल चार्ली एंटर्स एंड टीजेस विली अबाउट द गेम। एज विली चेजेस चार्ली ऑफ द लाइट राइजेस ऑन अ डिफरेंट पार्ट ऑफ स्टेज। तो विली यहाँ पे क्या कर रहा है, वो ऑफ स्टेज बोलता जा रहा है, जेनी जो चार्ली की सेक्रेटरी है आस्क अ ग्रोन अप बर्नर्ड टू क्वाइट हिम डाउन। अब बर्नर्ड आ गया जो बड़ा है और वो उसे चुप करा रही है। विली एंटर होता है और ही इज टॉकिंग अबाउट अ वेरी बिग डील के जो कि बिफ काम कर रहा है उस पे। और डॉन्टेड बाय बर्नर्ड सक्सेस ही मेंशंस टू विली दैट ही इज गोइंग टू वॉशिंगटन टू फाइट केस। तो ये प्रेजेंट में वो देख रहा है चार्ली के बेटे को जो कि बड़ा वकील बन गया, ये उसके सामने ऐसी एग्जेजरेट करता है कि मेरा बेटा भी एक बहुत बड़ा बिजनेस शुरू करने जा रहा है। तो उसे पता चलता है कि वो एक केस लड़ने वॉशिंगटन जा रहा है और विली कहता है कि बर्नर्ड बर्नर्ड से पूछता है कि बिफ कैसे इतना बड़ा फेलियर हो गया। तो बर्नर्ड जो है वो कहता है कि वट एवर हैपन इन बोस्टन उसकी वजह से बिफ ने समर स्कूल ज्वाइन नहीं किया, छोड़ दिया और विली डिफेंसिव हो जाता है। चार्ली है मीनवाइल एंटर होता है एंड सीज बिफ ऑफ। व्हेन विली आस्क फॉर मनी देन चार्ली यूजली लोन्स हिम, कुछ पैसे देता है। चार्ली अगेंस्ट ऑफर्स हिम अ जॉब लेकिन वो उसे रिफ्यूज कर देता है और उसके बाद चार्ली को बताता है वो कि ना सिर्फ उसने मुझे रखने से इनकार कर दिया न्यूयॉर्क में बल्कि उसने मुझे फायर कर दिया, मेरी जॉब भी खत्म हो गई। चार्ली कहता है कि तुम हमेशा वेल लाइक ही बातें करते रहते हो लेकिन तुमने कभी भी ध्यान नहीं दिया और रीजन ये है कि तुम एक फेलियर हो गए, लेकिन स्टिल इज फ्रेंड। मीनवाइल एक कॉफी वो जो शॉप है कॉफी चॉप हाउस, वो वहां पे जाते हैं और बाप बेटा वहां पे मिलते हैं। तो वहां पे क्या होता है कि रिजल्ट ये होता है कि बिल ओलिवर जो है, बिल ओलिवर के पास बिफ जाता है जिसने उससे पहचाना ही नहीं होता और उसमें फिर सारी बात है उसके जो प्लान्स हैं वो सारे के सारे धरे के धरे रह जाते हैं। बिफ जो है वो विली पे गुस्सा होता है और वो सारे आपस में यानी वो जो एक अच्छी टी पार्टी होनी थी वो टी पार्टी सारी बेकार होती है, उधर लड़ाई झगड़ा होता है और दोनों बेटे वहां से, लड़कियां उधर गर्ल्स होती हैं जो उनके साथ आई होती हैं वो उनके साथ चली जाती हैं, विली अकेला रह जाता है वहां पे। मीनवाइल विली और वुमेन विली दोबारा अपने पास्ट में जाता है और ये वो सीन है जिसकी वजह से उसका बेटा उससे नाराज था। तो वो अपने उस वुमेन के साथ एक होटल में फ्लर्ट कर रहा होता है। तो मीनवाइल दरवाजा
खटकता तो एक यंग बिफ वहां पे एंटर होता है और उसे आके बताता कि मैं मैथ में फेल हो गया। तो ये वो वही मैथ था जिसके बारे में बर्नेट कहता था कि पढ़ ले, ये ना हो कि हम फेल हो जाए। तो वो कहता है कि मैं फेल हो चुका हूँ, लेकिन उससे अचानक वहां पे बमिन की आवाज आती है और वो उसको देख लेता है और अपने बाप को फनी लिटिल फेक कह के वहां से निकल जाता है। और उसके बाद से उसका पढ़ाई से दिल खत्म हो जाता है और वो पढ़ना छोड़ देता है। सो दिस वॉज द रीजन। जब लोमेन किचन में लाइट्स आती हैं तो हम देखते हैं कि अब लोग वहीं पे हैं। हैप्पी जो है वो माँ को थोड़ा सा पीस करने की कोशिश कर रहा है। बिफ जो है वो विली को ढूंढने जाता है। विली सीड्स प्लांट कर रहा है। तो ये जो सीड्स हैं ये भी सिंबॉलिक है इन अ वे कि ये जो वहाँ पे बेसिकली पहले जब इनका घर था तो ये अकेला था, दरख्त थे। अब उनके आसपास लोगों ने तरक्की करके बिल्डिंग्स बना ली, इनको तो रोशनी भी नहीं आती सही तरह, और विली इस बात पे हमेशा कुटता रहता है। सो उसके बाद बेसिकली विली जो है ही हिट्स ऑन अ प्लान। तो उसको पता चलता है कि बेटा भी अब जॉब बिजनेस नहीं कर पाएगा, मेरी भी जॉब चली गई। तो उसको याद आता है कि मेरे पास 20,000 पाउंड की इंश्योरेंस है। तो वो क्या करता है कि जो गैस होस पाइप होता है उसे अपने मुंह पे लगा के सुसाइड कर लेता है। और उसकी वजह से फिर ये होता है कि जो पैसे होते हैं वो इनको मिल जाते हैं और घर की मॉर्गेज खत्म हो जाती है, किसी हद तक फैमिली स्टेबल हो जाती है। तो लिंडा इसमें बड़ी दुखी बात कहती है कि आज हमने अपना घर ले लिया, वी आर फ्री, लेकिन क्या फायदा कि इसमें रहने के लिए तुम ही मौजूद नहीं, तो इस घर में या इस घर को ओन करने का अब फायदा क्या। सो विली इन सर्कमस्टांसेस से तंग आके अपनी जान दे चुका होता है। रबर होज जो है वो सिंबल है सक्सेस का, फैमिली के लिए ना वे कि पैसा आ गया, विली के लिए डेथ का। स्टॉकिंग्स इनफाइडेलिटी का सिंबल है, सीड्स इस चीज का सिंबल है कि इनके पास पहले स्पेस थी, अब ये क्राउडेड है, इनके पास धूप नहीं आती, प्लांटेशन नहीं है। फ्लूट जब भी बजता है ये पास्ट में चले जाते हैं। डायमंड्स जो है ये वो रिचेस का सिंबल है जो कि बेन ने हासिल की, चार्ली ने हासिल की, बर्नर्ड ने हासिल की, लेकिन विली अपने उन पुराने इरादों या सोचों की वजह से ना ले सका। जंगल भी उस सक्सेस का सिंबल है कि जहां पे कोई जाता है, यानी जंगल इज अ सिंबल फॉर हार्ड वर्क कि आप मेहनत करोगे तो डायमंड्स लेके आओगे। सो दिस इज ऑल अबाउट डेथ ऑफ अ सेल्समैन, जिसमें दिखाया गया कि एक सेल्समैन की जो लाइफ है दैट इज ऑल्सो ट्रेजिक, दैट कैन बी ट्रेजिक, क्योंकि सिर्फ एक बादशाह की ट्रेजेडी ट्रेजेडी नहीं है।